वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल कहते हैं कि बानी पीटीआई ने 190 मिलियन पाउंड की डकैती की। पीटीआई वाले असम्बली में शोर मचाने के बजाय अपने लीडर का गिरबान पकड़ें। क्या चोरी के पैसे से मस्जिद और मदरसा बन सकता है? 64 अरब रुपए मुल्की खजाने में जमा करवाए होते तो कई कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ बन सकती थी। नारोवाल में तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने ये कहा कि पीटीआई दौरे हुकूमत में मुल्क में कोई तरक्याती काम नहीं हुआ। बानी पीटीआई ने मुल्की तरक्की का सफ़र रोका, मुल्की मईशत को नुकसान पहुंचाया गया, महंगाई में इजाफा हुआ, रिकॉर्ड कर्जे लिए गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में मुल्क को दिवालिया होने से बचाया, मुश्किल फैसले किए। आज पाकिस्तान तरक्की के रास्ते पर गामज़न है। दुनिया की तारीख का सबसे बड़ा सियासी डाकू वो खुद निकला जिसने 190 मिलियन पाउंड जो 64 अरब रुपए बनते हैं जो पाकिस्तान के खजाने में जमा होने चाहिए थे। हर पीटीआई के वोटर का फर्ज है कि वो अपने लीडर का गिरबान पकड़े। अगर वो पैसा सरकार के खजाने में आता उससे सैकड़ों स्कूल और अस्पताल बन सकते थे। मैं उनसे सवाल करना चाहता हूं कि जो 4 साल तक इस मुल्क के ऊपर हुक्मरान रहे, मुल्क के अंदर कौन सा तामीरी मंसूबा उन्होंने बनाया? हमने वजीर आजम शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ साहब की क़यादत में ये फैसला किया कि हम हर कीमत पे इस मुल्क को दिवालिया होने से बचाएंगे। आज उसका नतीजा ये है कि पाकिस्तान एक बार फिर अपने पैरों पे खड़ा हो गया है। मैं वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उनकी हुकूमत ने मसीही बरादरियों के लिए और अक़लियतों के लिए इस स्कीम का इजरा किया है।